सानू मर्यादा विच नित नेम दिता गया है कि यह बाणियां दा पाठ हर सिख ने सवेरे करना ते इन्हां बाणियां दा नेम रात नू ते संध्या वेले करना है। अमृत वेले जप जी जाप ते सवैये रात नू सौण लग संध्या वेले रह रास साहिब ते सौण लग्या सोहला साहिब, पर इनू बहस दा विशा नहीं बनाना चाहिदा। उथे किते नहीं लिखिया भी तुसी अमृत वेले चौपाई साहब ते आनंद साहब नहीं पढ़ सकते, पर बहु गिनती च वेखन नू मिल रहा है। पंथक जज्बे हैन, साडे कोल बार मुखी बाणा भी है, साडे कोल शस्त्र विद्या दा अभ्यास भी है। असी बार मुखी रहत दे उते बहस करन वास्ते प्रमाण भी कठे करी बैठे हैं, पर सच ए वे बहु गिनती विच मैं ओ बंदे देखे जिन्हां ने जेड़ कदी नितनेम करदे ही नहीं। कि जे कोई इस विचार नूं सुन के रोज नेम निभाण लग पेगा, समझांगे भी अपनी कथा करनी सफल है। एक प्रश्न है जी, नितनेम क्यों करिए? एक गल नूं रोज रोज क्यों करी जाने? ते असीं कई वारी कहिंदे साडे न्याणे नूं समझाओ जी, इह पढ़े लिखे बच्चियां नूं समझाओ। एक गल चेते रखियो, समझाया भी ओनू जांदा है जेड़ा समझण वास्ते तैयार होवे। पहला तेरे लिए सब कहवे, जो गुरु जी कहिंदे ने ओ कार ओ काम करना शुरू कर दे। नितनेम क्यों रोज कीता जांदा है? फिर ये भी बेनती मैं करनी, जदों छुट्टन लगदा है ते इन्ना कुछ छुट जांदा है, बंदा कई कई साल टुट के सच्ची मुची अंदरों सुख जांदा। हर गुरुद्वारे दी दर्शनी ड्यूटी च वड़दियां ਭਾਵੇਂ ਪੱਥਰ ਹੋਵੇ ਭਾਵੇਂ ਲੱਕੜ ਹੋਵੇ, ਉਹਦੇ ਉੱਤੇ 35 ਗੁਰਮੁਖੀ ਦੇ ਅੱਖਰ ਦਿੱਤੇ ਹੋਣ ਤੇ ਥੱਲੇ 9 ਤੱਕ ਅੰਕਾ ਉਹ ਦਿੱਤੇ ਹੋਣ ਜਿਹੜੇ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ 'ਚ ਵਰਤੇ ਨੇ। ਮੈਂ ਤਾਂ ਬੇਨਤੀ ਕੀਤੀ, ਸਵਾਲ ਕਰਦੇ, ਨਿਤਨੇਮ ਕਿਉਂ? ਕਿਉਂ ਸ਼ਬਦ ਦਾ ਤੇ ਭੋਗ ਉਦੋਂ ਹੀ ਪੈ ਜਾਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਜਦੋਂ ਹੁਕਮ ਗੁਰੂ ਦੇ ਹੁਕਮ ਦੀ ਗੱਲ ਆ ਜਾਏ, ਵੀ ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਸਾਨੂੰ ਹੁਕਮ ਕੀਤਾ। ਫਿਰ ਇਹ ਵੀ ਕਹਿੰਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਅਸਲ 'ਚ ਕਿ ਜਦੋਂ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਜਪਜੀ ਸਾਹਿਬ ਸਮਝ ਲਿਆ, ਅਰਥਾਂ ਦਾ ਪਤਾ ਲੱਗ ਗਿਆ, ਹੁਣ ਇਹਨੂੰ ਰੋਜ਼ ਕਿਉਂ ਸਾਨੂੰ ਕਿਹਾ ਜਾਂਦਾ ਪੜ੍ਹੋ? ਰੋਜ਼ ਨੇਮ ਕਿਉਂ ਸਿਮਰਨ ਦਾ ਨਿਭਾਇਆ ਜਾਂਦਾ ਹੈ? ਪਿਛਲੇ ਸਾਲਾਂ 'ਚ ਕਾਫੀ ਹਨੇਰੀ ਚੱਲੀ ਸੱਚੀ, ਜੇ ਮੈਂ ਬੜੇ ਤਕੜੇ ਤਕੜੇ ਬੰਦੇ ਵੇਖੇ ਜਿਹੜੇ ਨਿਤਨੇਮ ਛੱਡ ਗਏ। ਤੇ ਇਹ ਜਦੋਂ ਭੁੱਲਦਾ 3 ਕੁ ਥਾਵਾਂ ਤੇ, 2 ਥਾਵਾਂ ਤੇ ਬਹੁਤ ਪ੍ਰਭਾਵ ਪਾਉਂਦਾ, ਅੱਤ ਦੇ ਸੁੱਖ ਵਿੱਚ ਤੇ ਅੱਤ ਦੇ ਦੁੱਖ ਵਿੱਚ। ਜਦੋਂ ਅੱਤ ਦਾ ਸੁੱਖ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਨਾ, ਘਰ ਵਿਆਹ ਹੀ ਹੋਵੇ ਜੀ, ਨੱਚਣ ਖੇਡਣ 'ਚ ਪਰਿਵਾਰਾਂ 'ਚ ਇੰਨਾ ਮਸਤ ਹੈ। ਕਈ ਵਾਰੀ ਸਵੇਰੇ ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਵੇਲੇ ਉੱਠ ਕੇ ਕਹਿੰਦੇ ਯਾਰ ਉਹ ਰਾਤੀ ਤਾਂ ਰਹਿ ਰਾਸੀ ਨਹੀਂ ਕੀਤੀ। ਪਹਿਲਾਂ ਭੁੱਲਦਾ ਹੈ ਫਿਰ ਵਿਸਰਦਾ ਹੈ, ਤੇ ਗੁਰਮੁਖੋ ਫਿਰ ਵਿਸਰਦਾ ਵਿਸਰਦਾ ਇੰਨੀ ਕੁ ਦੂਰ ਚਲਾ ਜਾਂਦਾ, ਇਹਦੇ ਚਿੱਤ ਵਿੱਚੋਂ ਹੀ ਨੇਮ ਨਿਕਲ ਜਾਂਦਾ। ਕਿ ਰੋਜ਼ ਜੋਧ ਚੱਲਦਾ, ਰੋਜ਼ ਅੰਦਰ ਜੰਗ ਲੱਗੀ ਹੋਈ ਹੈ। ਜੇ ਗੁਰਮੁਖੋ ਨਿਰੰਤਰ ਵਾਸ਼ਨਾ ਦੇ ਫੁਰਨੇ ਪੈਦਾ ਹੋਈ ਗਏ ਹੋਈ ਗਏ, ਇੱਕ ਦਿਨ ਅੰਦਰ ਵਾਲਾ ਮਨਵਾ ਬਿਲਕੁਲ ਖਤਮ ਹੋ ਜਾਏਗਾ। ਤੇ ਜੇ ਰੋਜ਼ ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਦਾ ਨਿਤਨੇਮ ਕਰੋਗੇ, ਜੀਵਾਣੂ ਹੈ ਇਹ ਰੋਗਾਣੂਆਂ ਤੋਂ ਸਾਨੂੰ ਜ਼ਰੂਰ ਬਚਾਏ। ਅਸੀਂ ਕਹਿੰਦੇ ਹਾਂ ਆਤਮ ਹੱਤਿਆ ਪਾਪ ਹੈ, ਸੱਚੀ ਮੁੱਚੀ ਪਾਪ ਹੈ। ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਸੰਘਰਸ਼ਕ ਹੈ, ਲੜਨਾ ਚਾਹੀਦਾ, ਪਰ ਇੱਕ ਥਾਂ ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਵੀ ਕਹਿ ਦਿੱਤਾ, ਰੱਬ ਜੀ ਜੇ ਜਿਉਂਦੇ ਜੀ ਕਿਸੇ ਦੇ ਘਰ ਅੱਗੇ ਝੋਲੀ ਅੱਡਣੀ, ਏਦੂ ਚੰਗਾ ਮੈਨੂੰ ਦੁਨੀਆਂ ਤੋਂ ਲੈ ਜਾਈ। ਮੈਂ ਤੇ ਤਾਂ ਕਹਿੰਦਾ ਸਤਿਗੁਰੂ ਔਲਾਦਾਂ ਬੱਚੇ ਬੁਢੇਪੇ ਦਾ ਸਹਾਰਾ ਨੇ, ਪਰ ਇੰਨੀ ਸਿੱਖ ਦੀ ਕਿਰਪਾ ਕਿਹਨੂੰ ਮਰਦੇ ਦਮ ਤੱਕ ਔਲਾਦ ਦੇ ਸਹਾਰੇ ਦੀ ਲੋੜ ਨਹੀਂ ਆਵੇ। ਤੂੰ ਆਪਣੇ ਸ਼ਬਦ ਦਾ ਸਹਾਰਾ ਬਖਸ਼। ਅਗਲਾ ਬਚਨ, ਜੋ ਸਿਰ ਸਾਈ ਨਾ ਨਿਵੈ ਸੋ ਸਿਰ ਕੀਜੈ ਕਾਏ। ਜਿਹੜਾ ਨੇਮ ਨਹੀਂ ਨਿਭਾਉਂਦਾ ਉਹ ਸਿਰ ਨੂੰ ਕੀ ਕਰਨਾ ਹੈ? ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ ਬਾਲਣ ਦੀ ਥਾਂ ਤੇ ਫੂਕ ਦੇਣਾ ਖੱਡੀਆਂ ਨੂੰ, ਜਿਹੜੀਆਂ ਨਿਤਨੇਮ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕੀਆਂ। ਕਿ ਗੁਰਮੁਖੋ ਕੀਰਤਨੀ ਹੋ, ਪ੍ਰਬੰਧਕ ਹੋ, ਕਥਾ ਵਾਚਕ ਹੋ, ਪਾਠੀ ਹੋ, ਇੰਜੀਨੀਅਰ ਹੋ, ਡਾਕਟਰ ਹੋ, ਵਕੀਲ ਹੋ, ਘਰ ਵਿੱਚ ਕੰਮ ਕਰਨ ਵਾਲੀਆਂ ਆਪਣੇ ਘਰਾਂ 'ਚ ਬੀਬੀਆਂ ਨੇ, ਬਾਕੀ ਸਭ ਕੁਝ ਬਾਅਦ ਵਿੱਚ ਹੈ। ਪਹਿਲਾਂ ਤੁਸੀਂ ਸਿੱਖ ਹੋ ਤੇ ਸਿੱਖ ਦਾ ਪਹਿਲਾ ਨੇਮ ਹੈ ਨਿਤਨੇਮ ਕਰਨਾ। ਹਜ਼ੂਰ ਸੱਚੇ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਜੀ ਨੇ ਕਿਹਾ ਕਿ ਜ਼ਿੰਦਗੀ 'ਚ ਨੇਮ ਨਹੀਂ ਟੁੱਟਣ ਦੇਣਾ। ਮੈਂ ਫਿਰ ਬੇਨਤੀ ਕਰਾਂ, ਕਈ ਵਾਰੀ ਅਸੀਂ ਮੰਨ ਲਓ ਬਿਮਾਰ ਹੁੰਦੇ ਹਾਂ, ਮੈਂ ਮੇਰੀ ਅਰਜ਼ ਹੈ ਇੱਥੇ ਖਾਸ ਕਰਕੇ ਜਿੱਥੋਂ ਗੁਜ਼ਾਰੀ, ਤੁਸੀਂ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਲਿਆਉਂਦੇ ਹੋ, ਗੱਤਕਾ ਸਿਖਾਉਂਦੇ ਹੋ, ਬਾਣਾ ਪਵਾਉਂਦੇ ਹੋ, ਬੜੀ ਚੰਗੀ ਗੱਲ ਜੇ, ਬਹੁਤ ਚੰਗਾ ਹੈ, ਪਰ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲੀ ਬੇਨਤੀ ਹੈ ਜਿਸ ਬਾਣੀ ਨੂੰ ਪੜ੍ਹ ਕੇ ਬਾਣਾ ਪਾਇਆ ਗਿਆ ਉਸ ਬਾਣੀ ਦਾ ਨਿਤਨੇਮ ਨਾ ਛੱਡੀਏ।
ਤੁਸੀਂ ਦੁਕਾਨ ਤੇ ਰੋਜ਼ ਜਾਂਦੇ ਹੋ, ਤੁਸੀਂ ਦਫ਼ਤਰ ਰੋਜ਼ ਜਾਂਦੇ ਹੋ, ਤੁਸੀਂ ਖੇਤਾਂ ਰੋਜ਼ ਜਾਂਦੇ ਹੋ, ਰੋਜ਼ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਤੁਹਾਡੇ ਨੇਮ ਨੇ ਉਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਨਿਤ ਨੇਮ ਨੂੰ ਆਪਣੀ ਲੋੜ ਸਮਝੋ। ਜੇ ਦੁਕਾਨ ਤੇ ਨਹੀਂ ਜਾਓਗੇ ਹੱਟੀ ਤੇ ਤੇ ਮਹਾਰਾਜ ਘਰ ਦੀ ਰੋਟੀ ਨਹੀਂ ਚੱਲਣੀ, ਖੇਤਾਂ 'ਚ ਨਹੀਂ ਜਾਓਗੇ ਮਹਾਰਾਜ ਫਸਲ ਨਹੀਂ ਆਉਣੀ। ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ ਜਦੋਂ ਢਿੱਡ ਦੀ ਲੋੜ ਹੋਵੇ ਬੰਦਾ ਦੁਨਿਆਵੀ ਨੇਮ ਨਹੀਂ ਟੁੱਟਣ ਦਿੰਦਾ, ਜਿੱਦਣ ਆਤਮਾ ਦੀ ਲੋੜ ਪੈਦਾ ਹੋਗੀ ਉਦਣ ਰੂਹਾਨੀ ਨੇਮ ਨਹੀਂ ਟੁੱਟਣ ਦਿੰਦਾ। ਨਿਤਨੇਮ ਕਰਦਿਆਂ ਅਰਥਾਂ ਦੀ ਸਮਝ ਨਹੀਂ ਜੀ, ਇਹ ਵੀ ਇੱਕ ਸਵਾਲ ਹੈ ਨਾ। ਨਿਤਨੇਮ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ ਪਰ ਅਰਥਾਂ ਦੀ ਸਮਝ ਕੋਈ ਨਹੀਂ, ਜੇ ਅਰਥਾਂ ਦੀ ਸਮਝ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਫਿਰ ਪੜ੍ਹਨ ਦਾ ਫਾਇਦਾ ਕੋਈ ਨਹੀਂ। ਅਰਥ ਨਾ ਵੀ ਸਮਝ ਪੈਣ ਮੇਰੀ ਹੱਥ ਜੋੜ ਕੇ ਬੇਨਤੀ ਹੈ, ਗੁਰਬਾਣੀ ਗਾਈ ਹੋਈ ਕਦੀ ਵੀ ਨਿਫਲ ਨਹੀਂ ਜਾਂਦੀ ਹੁੰਦੀ, ਅਰਥ ਨਾ ਵੀ ਸਮਝ ਆਉਂਦੇ ਹੁਣ। ਗੁਰਮੁਖੋ ਨਿਤਨੇਮ ਨਾ ਛੱਡੋ, ਅੰਦਰ ਦੇ ਇਸ਼ਕ ਬਣ ਜਾਏ ਤੇ ਬਿਨਾਂ ਅਰਥਾਂ ਤੋਂ ਵੀ ਬਾਣੀ ਆਪਣਾ ਅਸਰ ਕਰਦੀ ਹੈ। ਇੱਕ ਇੱਕ ਸਹਿਜ ਪਾਠ ਨਾ ਸਾਹਿਬਜ਼ਾਦਿਆਂ ਦਾ ਤੇ ਮਾਤਾ ਜੀ ਦਾ ਜ਼ਰੂਰ ਕਰਿਆ ਕਰੋ। ਜਦੋਂ ਪਾਠ ਕਰਨਾ ਹੈ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕਰੀਏ ਕਿ ਅਸੀਂ ਮਾਤਾ ਜੀ ਨੂੰ ਤੇ ਗੁਰੂ ਕੇ ਲਾਲਾ ਨੂੰ ਸੰਥਿਆ ਸੁਣਾਉਣੇ ਪਏ ਹਾਂ। ਤੁਸੀਂ ਦੇਖਿਓ ਰਸ ਕੈਸਾ ਬਣਦਾ ਹੈ। ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ ਗੁਰੂ ਦੀ ਪਹਿਲੀ ਸੇਵਾ ਹੈ ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਵੇਲੇ ਉੱਠ ਕੇ ਸਿਮਰਨ ਕਰਨਾ। ਕਹਿੰਦਾ ਫਿਰ ਕੀ? ਉੱਥੇ ਉਹਨਾਂ ਵਜਦ ਚਾ ਕੇ ਚਿਹਰਾ ਲਾਲ ਹੋ ਗਿਆ। ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ ਜਿੱਦਣ ਸਿੱਖਾਂ ਦੇ ਘਰਾਂ ਵਿੱਚ ਖੂਹਾਂ ਤੇ ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਵੇਲੇ ਡੋਲ ਖੜਕਣਗੇ ਇਸ਼ਨਾਨ ਕਰਨ ਲਈ, ਜਪਜੀ ਸਾਹਿਬ ਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਆਏਗੀ, ਉਦਣ ਪੰਥ ਦੀ ਸੇਵਾ ਦਾ ਪ੍ਰਤਾਪ ਇੰਨਾ ਉੱਚਾ ਹੋਵੇਗਾ ਇਹਨੂੰ ਕੋਈ ਮਿਟਾ ਨਹੀਂ ਸਕੇ। ਸਾਨੂੰ ਮਰਿਆਦਾ ਵਿੱਚ ਨਿਤਨੇਮ ਦਿੱਤਾ ਗਿਆ ਹੈ ਕਿ ਇਹ ਬਾਣੀਆਂ ਦਾ ਪਾਠ ਹਰ ਸਿੱਖ ਨੇ ਸਵੇਰੇ ਕਰਨਾ ਤੇ ਇਹਨਾਂ ਬਾਣੀਆਂ ਦਾ ਨੇਮ ਰਾਤ ਨੂੰ ਤੇ ਸੰਧਿਆ ਵੇਲੇ ਕਰਨਾ ਹੈ। ਆਪ ਸਭ ਨੂੰ ਪਤਾ ਹੈ ਜਦੋਂ ਵੀ ਅਸੀਂ ਰਹਿਤ ਮਰਿਆਦਾ ਦੀ ਜਾਂ ਕਿਸੇ ਗੱਲ ਦੀ ਵਿਆਖਿਆ ਕਰਨ ਤੁਰਾਂਗੇ ਹਰ ਵਿਚਾਰ ਵਾਰ ਨੂੰ ਪਤਾ ਹੈ ਕਦਮ ਕਦਮ 'ਤੇ ਸਾਨੂੰ ਮਤ ਭੇਦ ਸਾਹਮਣੇ ਖੜੋ ਤੇ ਦਿਖਾਈ ਦੇਣਗੇ ਕਦਮ ਕਦਮ 'ਤੇ। ਅਸਲ 'ਚ ਜੋ ਧਰਮ ਪ੍ਰਚਾਰ ਵੱਲੋਂ ਮਰਿਆਦਾ ਉਹਦੇ 'ਚ ਲਿਖਿਆ ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਵੇਲੇ ਜਪ ਜੀ ਜਾਪ ਅਤੇ ਸਵਈਏ, ਰਾਤ ਨੂੰ ਸੌਣ ਲੱਗ ਸੰਧਿਆ ਵੇਲੇ ਰਹਿ ਰਾਸ ਸਾਹਿਬ ਅਤੇ ਸੌਣ ਲੱਗਿਆਂ ਸੋਹਿਲਾ ਸਾਹਿਬ। ਪਰ ਇਹਨੂੰ ਬਹਿਸ ਦਾ ਵਿਸ਼ਾ ਨਹੀਂ ਬਣਾਉਣਾ ਚਾਹੀਦਾ। ਉੱਥੇ ਕਿਤੇ ਨਹੀਂ ਲਿਖਿਆ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਵੇਲੇ ਚੌਪਈ ਸਾਹਿਬ ਅਤੇ ਆਨੰਦ ਸਾਹਿਬ ਨਹੀਂ ਪੜ੍ਹ ਸਕਦੇ। ਇਹ ਗੱਲ ਜੇਨ 'ਚ ਰੱਖਿਓ। ਅਕਾਲੀ ਕੌਰ ਸਿੰਘ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਸਾਰੇ ਹਵਾਲੇ ਨੇ, ਈਵਨ ਕਿ ਆਪ ਜੀ ਗੁਰਮਤਿ ਮਾਰਤੰਡ ਵਿੱਚ ਨਿਤਨੇਮ ਦਾ ਇੰਦਰਾਜ ਪੜ੍ਹਿਓ, ਉੱਥੇ ਭਾਈ ਕਾਨ ਸਿੰਘ ਨਾਭਾ ਜੀ ਜਪ ਜਾਪ ਸਵਈਏ ਅਤੇ ਚੌਪਈ ਆਨੰਦ ਦਾ ਜ਼ਿਕਰ ਕਰਦੇ ਨੇ। ਇਹ ਗੱਲ ਵੱਖਰੀ ਕਿਤੇ ਕੋਈ ਉਹਨੂੰ ਘਟਾਵਦਾ ਨਾ ਦੇਵੇ। ਉਸ ਤੋਂ ਇਲਾਵਾ ਸਾਡੀ ਜਿਹੜੀ ਰਹਿਤ ਹੈ ਉਹ ਦੋ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀ ਹੈ। ਇੱਕ ਸਾਡੀ ਨਿੱਜੀ ਰਹਿਤ ਹੈ ਜਿਹਨੂੰ ਸ਼ਖਸੀ ਰਹਿਤ ਕਹਿੰਦੇ ਹਾਂ, ਅਤੇ ਦੂਸਰੀ ਰਹਿਤ ਜਿਹੜੀ ਸਾਡੀ ਪੰਥ ਕਹਿ ਲਓ, ਜਮਾਤੀ ਕਹਿ ਲਓ ਜਾਂ ਸੰਗਤੀ ਕਹਿ ਲਓ। ਹੁਣ ਆਪਾਂ ਆਏ ਹਾਂ ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਸਾਹਿਬ ਅਤੇ ਅਸੀਂ ਉਹ ਕੁਝ ਸੰਗਤ ਵਿੱਚ ਸੁਣਾਂਗੇ ਜੋ ਸਟੇਜ 'ਤੇ ਚੱਲ ਰਿਹਾ ਹੈ। ਅਸੀਂ ਆਪਣੀ ਜਾਤੀ ਰਹਿਤ ਇੱਥੇ ਲਾਗੂ ਨਹੀਂ ਕਰਾਂਗੇ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਪਾਠ ਬੰਦ ਕਰ ਦਿਓ, ਮੇਰਾ ਨਿਤਨੇਮ ਰਹਿੰਦਾ ਪਹਿਲਾਂ ਮੈਂ ਕਰ ਲਾਂ। ਮੈਂ ਬੇਨਤੀ ਕਰਾਂਗਾ ਇਹ ਸੰਗਤੀ ਰੂਪ 'ਚ ਪੰਥਕ ਰਹਿਣੀ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਪਰ ਮੈਂ ਇੱਕ ਬੇਨਤੀ ਕਰਨਾ ਹੁੰਦਾ ਗੁਰਸਿੱਖੋ, ਇਹ ਸਤਿਗੁਰਾਂ ਨੇ ਸਾਡੇ 'ਤੇ ਤਰਸ ਕੀਤਾ ਜਿਸ ਬਾਣੀ ਦੇ ਨਾਲ ਹਜ਼ੂਰ ਨੇ ਕੱਲ੍ਹ ਵੀ ਮੈਂ ਜ਼ਿਕਰ ਕੀਤਾ, ਜਲ 'ਚ ਪਤਾਸੇ ਪਾ ਕੇ ਆਪਣਾ ਤੇਜ ਪ੍ਰਤਾਪ ਵਰਤਾ ਕੇ ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਬਣਾ ਦਿੱਤਾ। ਉਸ ਦਿਨ ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਸੰਚਾਰ ਹੋਇਆ ਅਤੇ ਉਹ ਸੰਚਾਰ ਦਾ ਅਰਥ ਹੀ ਇਹ ਵੇ ਕਿ ਜਿਹੜਾ ਨਿਰੰਤਰਤਾ ਵਿੱਚ ਚੱਲਦਾ ਰਹੇ। ਦੇਖੋ ਸੁਖਮਨੀ ਸਾਹਿਬ ਅਸੀਂ ਆਪਾਂ ਸਾਰੇ ਕਰਨੇ ਹਾਂ ਜੀ, ਕਈ ਸਿੰਘ ਆਸਾਂ ਕੀ ਵਾਰ ਕਰਦੇ ਨੇ, ਕਈ ਸੱਜਣ 30-30 32-32 ਬਾਣੀਆਂ ਦਾ ਨੇਮ ਰੋਜ਼ ਕਰਦੇ ਆ, ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਆਪਣਾ ਨਿੱਜੀ ਜੀਵਨ ਹੈ। ਪਰ ਮੈਂ ਫਿਰ ਵੀ ਬੇਨਤੀ ਕਰਾਂਗਾ ਜੇ ਮੈਂ ਘੱਟ ਕਰ ਰਿਹਾ ਅਤੇ ਜਿਹੜਾ ਵੱਧ ਕਰ ਰਿਹਾ ਉਹਦੀ ਨਿੰਦਿਆ ਕਰਨ ਦੀ ਥਾਂ
बेनती करिए सतगुरु सानू भी इन्हां नेम निभाण दी बख्शिश कर दे। तिन्हां देख मन चाओ उठंदा हौ कद पाई गुणतासा। ये जो नितनेम है सतगुरां ने जो अमृत संचार वेले बाणी पढ़ी गई, क्योंकि जो साड़ी रीत चलती आ रही है सीना बसीना चलती आ रही है, असी पांच बाणियां दा नेम पांच प्यारे साहिबान निभांदे ने अमृत संचार वेले। संचार दा अर्थ चला देना। ते गुरमुखो जदो जेड़ियां बाणियां पाणी ते पढ़ के अमृत बन गया, खंडे बाटे दी पौल तैयार हो गई, उन्हां बाणियां दा सिख रोज बोल के अमृत वेले नितनेम करे, सच वे हिरदे दे विच रोज ही कलगी वाले दा खंडा चलेगा। मेरी बेनती है, पर मैं एक शब्द वरता निजी, उस तो इलावा कुछ होर बेनतियां ने अज जी, क्योंकि असी देश विच भी इत्थे विच अपने घरां विच भी कोई गल नहीं लुकानी चाहीदी। बीज नाश नहीं होया, पर बहु गिनती च वेखन नूं मिल रहा है पंथक जज्बे हैन। साडे कोल बार मुखी बाणा भी है, साडे कोल शस्त्र विद्या दा अभ्यास भी है, असी बार मुखी रहत दे उत्ते बहस करन वास्ते प्रमाण भी कट्ठे करी बैठे हैं, पर सच ए वे बहु गिनती विच मैं ओ बंदे देखे जिन्हां ने जेड़े कदी नितनेम करदे ही नहीं। ये सच्चाई है जी, नितनेम नहीं कर रहे। ओ जे नितनेम नहीं आपां कर रहे, जिस चीज ने सानू स्ट्रोंग करना है, जिन्ने सानू अडोलता देनी है, रुख दे चार चफेरे वाड़ करी जाइए, रुख नू जिन्ना मर्जी तुसी चार चफेरे बचाई जाओ, जे गुरमुखो ओनू पानी देना बंद कर दोगे साडी वाड़ ने कुछ नहीं करना। जे अंदर वाले नू गुरु की बाणी ना दित्ती ना, मैनू बख्श दिया जे बाहर दी वाड़ भी कई बारी एवें ही रह जांदी है। जड़ विच दित्ता होया पानी पूरे रुख दे विच रज जांदा है। इसलिए साडा नितनेम, नितनेम दा लफ़्ज़ी अर्थ है जिहड़ा रोज़ कीता जाए। मैं फिर बेनती करांगा, मैं थोड़ी जी कथा स्टॉकटन गुरुद्वारा साहिब भी बेनती कीती सी। हुण नितनेम दा अर्थ असी लफ्ज कहने जो रोज़ कीता जाए। हुण कई सज्जन कहनू जे नितनेम पुछो, पहली गल तां इत्थे किसे नू कोई पुछ ही नहीं सकदा। पहला सी तुसी बच्चियां नू पुछ सकदे, वो कहिंदा तुसी कौन हो मैनू पुछण वाले, मेरी परसनल लाइफ है। मैं एक बार कहा सी कि गुरु परसनल लाइफ विच ही दखल दे के बंदे दी जिंदगी नू कढ़ना चाहते ने। मेरिया अखां ने, मैं जिवें मर्जी देखा, यह मेरी मर्जी है ना, पर गुरु जी दखल दे के कहणगे पर तेरिया रूप ना पेख है नेत्र, तेरी मर्जी नहीं। मेरी जीभ है, मैं जो मर्जी बोला, पर गुरु साहब दखल दे के कहणगे मिथ्या नाही रसना परस। चलो मैं एक तुक सिर्फ लई है, कान ने जो मर्जी मैं सुना, हजूर कहणगे नहीं करन ना सुने काहू की निंदा। ये मेरे अपने ज्ञान इंद्रे नितिन, मैं अपनी मर्जी करा जो मर्जी करा नहीं। गुरमुखो यही तो सिखी का पहला जिहड़ा सबक है, वह ए वे अपनी मर्जी छड के गुरु की मर्जी अनुसार चलना। इसनों थोड़ा जहा मैं बेनती करांगा, क्योंकि मेरी इच्छा सी कि जे कोई इस विचार सुन के रोज़ नेम निभाण लग पेगा, समझांगे भी अपनी कथा करनी सफल है। थोड़ा जहा पहला, क्योंकि गुरसिखी का यही कर्म है। गुरसिखी का कर्म आए कर्म ए गुर फरमाए सोई करना। भाई साहब भाई गुरदास साहब जी कहिंदे गुरसिखी का पहला कर्म ए वे जो गुरु फरमाउंदे ने ना वह कुछ ही करना। थोड़ा जहा आओ असी गुरु ग्रंथ साहब चो बचन लैने, जे आप कह दिए नहीं जी असी अपनी मर्जी करांगे, अपनी मर्जी साड़ी नहीं। प्यारे अपनी मर्जी ने अध्यात्मक जीवन विच अपनी मर्जी नू त्याग के गुरु की मर्जी नू अपनाना ही असली साधना है। सतगुरु जी दे एक शब्द का जिक्र कई बारी दास करदा है, आप सूझवान ज्ञानी जी बैठे ने सारे, तीन शब्द इकट्ठे होंदे आ गुरु ग्रंथ साहिब च सुई राग च। दो तां गुरु नानक साहिब जी ने कुचजी,
सुचजी ते गुणवंती तिने शब्द ते तिना शब्दां च रहाओ दी तो कोई नहीं ते पद भी एक एक दिता महाराज ने पिछे। मैनू इंज प्रतीत हुंदा है जदों मैं ये कहना मैनू इंज प्रतीत हुंदा है मेरी निजी रैक है ये नहीं कि मैं गुरु जी उत्ते तोप रहा गुरु जी यही सोचते होणगे। हुण जदों इन्ने साल हो गए ने कथा करदे आ सच्ची इवें कथा करदे आ अंदर डरन लग पिया है कि मना जेड़े तू अर्थां दे दावे करने कि तेरी एडी उच्ची सुरत है जिस उच्ची अवस्था विच तेरे गुरु ने बचन उचारण किए। डर लगता है कि महाराज असीं अर्थ की करने पए क्योंकि जपजी साहब जदों ये तुका सामने आउंदियां ने वड्डा साहिब उच्चा थाओ उच्चे ऊपर उच्चा नाओ अगे महाराज कहिंदे ए वड उच्चा होवै कोए तिस उच्चे को जाणै सोए। हुण ए वड उच्चा होवै कोए इहदा मतलब कोई एडा वड्डा उच्चा होवे तिस उच्चे को जाणै सोए उस उच्चे नूं जाण सकदा है। वेखो अगे सतगुरु ने ना जी एवड उच्चा होण वाली गल नूं खौमे च तब्दील ही नहीं होण दिता। फिर सुनो कि वड्डा साहिब उच्चा थाओ उच्चे ऊपर उच्चा नाओ एवड उच्चा होवै कोए तिस उच्चे को जाणै सोए जेवड आप जाणै आप आप। फिर सुनो तिस उच्चे को जाणै सोए कह दिता पर नाल फिर अगे गल मुका दिती कि नहीं कोई जाण सकदा तिल मात्र ये तो सिर्फ वो आपे आप ही जानता उन्हों किसने जानना है जेवड आप जाने आप आप। ते महाराज जेड़ा आप जी ने कहा भी एवड उच्चा होवे कोए कहन लगे अपने आप नहीं होया नानक नदरी करमी दात के वह जे होया है उच्चा ओदी नदर नाल ओदी बख्शिश नाल ओदी दात नाल। मैं आप नूं अर्ज कर लगा पहला है कुचजी सवा ये प्रश्न है जी नितनेम क्यों करिए एक गल नूं रोज रोज क्यों करी जाने ते असीं कई वारी कहिंदे साडे न्याणे नूं समझाओ जी ये पढ़े लिखे बच्चियां नूं समझाओ एक गल चेते रखियो समझाया भी उहनूं जांदा जिहड़ा समझण वास्ते तैयार होवे जिहड़ा कहे कि मैं समझने ही नहीं तो उहदे बारे गुरु ग्रंथ साहिब जी ने कहा कि ऐसे लोगन स्यों क्या कही है जो प्रभ की ये भगत ते बाहे तिन ते सदा डराने रखी। हुण उत्थे पहला शब्द कुचजी है सुचजी है तीसरा गुणवंती है। कुचजी का अर्थ साढ़े पंजाब च है जिन्हों जिंदगी जीन का चज कोई नहीं चज का अर्थ जीवन आचार कह लो कुचजी है। पर उत्थे गुरु जी ने किसी कुचजी नहीं कहा अपने आप को फरमाया मंझ कुचजी आ मावन डोसड़े खो क्यों सोरावन जाओ जियो। फिर गुणवंती सुचजी है भाणा मनण वाली सुचजी बन जाती है। तीसरा गुणवंती है तो गुरमुखो सारा निचोड़ जे पुछो भी गुरमत दा की है तो आ गुणवंती विच सतगुरां ने सब कुछ दे दिता है। शब्द शुरू हुंदा है जो दिसै गुरसिखड़ा तिस निवनिव लागों पाए जियो आखां बिरथा जी की गुरसज्जन देह मिलाए जियो सोई दस उपदेसड़ा मेरा मन अनत न काहूं जाए जियो ए मन तै कु देव सां मैं मार्ग देहो बताए जीओ। सारे सवाल ने ना जी कि गुरसिखा मेरा मन किवें टिके गुरु सज्जन किवें मिले मैं अपना आप मन भी तेनू दे दिया ते नाल क्या खौ आया दूरों चल कै मैं तक्की तो सरनाए जी। मैं अर्थ ये ता नहीं कर रहा क्योंकि बड़ी सरल शब्दावली पंजाबी जी हजूर ने वरती हौ आया दूरों चल कै मैं तक्की तो सरनाए जियो मैं आसा रखी चित मैं मेरा सब दुख गवाए जियो। अगे फिर महाराज गुरसिख जिहड़ा वह उत्तर दिंदा उस उत्तर विच सत बचन तो बिना तो गल ही कुछ नहीं। उत्थे फरमा रहे ने इत मार्ग चले भाईड़े जे मेरे भरावा इस रस्ते ते चलना ही। हुण ये थोड़ा क्या भी पहला चंगी तरह निरीक्षण कर ली ये साइंटिफिक तरीके ने शब्द सैट भी बहिंदा है कि नहीं तेरे। महाराज कहिंदे पहला लैसन गुरमुख होए जे इन्ने सवाल ने मेरा मन किवें टिके मैं मन दे दिया मैं बड़ी दूरों आया सारे सवालों का इको तुक च उत्तर है इत मार्ग चले भाईड़े गुर कहे सोकार कमाए जियो। पहला तेरे लिए सब कहवे जो गुरु जी कहिंदे ने ओ कार ओ काम करना शुरू कर दे प्रैक्टिकल जी गुर कहे सोकार कमाए जियो।
हुण अगली जेड़ी तू अपनी मत कठी करी बैठे फिर बेनती सुनियो, क्योंकि अंदर नूं साफ करना कोई छोटी जी गल नहीं। नितनेम क्यों रोज़ किया जाता है? फिर यह भी बेनती मैं करनी, जो छुट्टन लगता है तो इन्ना कुछ छुट जाता है बंदा कई कई साल टुट के सच्ची मुची अंदरों सुक जाता है। किवें टुटदा वह भी आप देखने। हजूर ने फरमाया इत मार्ग चले भाई जेड़े गुर कहे सो कार कमाए जियो त्यागे मन की मतड़ी वेसारा दूजा पाओ जियो। अपने मन की मत न छड़ दे ते गुर की कार कमान लग पो, बस सिखी का यही जीवन है। तो मैं पिछले दिन ही कहा कि श्रीमान भाई साहब कहते होंगे सन कि गुरु ग्रंथ साहब की बाणी बहु भाषावान है, निरंतर कोई नहीं चलती कुछ कुन छड़ के, जिमें संस्कृति है निरंतरता है गाता है निरंतरता है। 15 भाषावान तकरीबन सतगुरों ने 15 भाषावान के शब्द वरते आ। वो कहते सन कि गुरबाणी पढ़ने लई दो गल्लां बस चाहीदियां ने, बहुत जरूरी, एक गुरमुख जीवन चाहीदा है ते दूजी गुरमुखी आउणी चाहीदी है। किड्डी वड्डी बात है, एक गुरमुख जीवन ते दूजी गुरमुखी, क्योंकि गुरमुखी तो बिना गुरु ग्रंथ साहिब दी बाणी दा रस नहीं आ सकदा, जिन्नियां मर्जी भाषावां विच इहदे तर्जमे कर ले जां। गुरमुखी ते मैं पिछले दिन ही कैद की, क्योंकि सारे मैनूं मिलदे आ प्रबंधकां ने, उत्थे बेनती मेरी मन भी लई, इच्छा सी साडी कि आप जी भी जरूर उपराला करियो जिथे भी जांदे हो। गुरमुखो, गुरु अंगद साहिब दे गुरियाई दिवस नूं सिख जगत गुरमुखी दिवस के रूप में मनाना शुरू करे। दूजी गल, किन्ने पैसे आप गुरुद्वारे चलाने हैं जी, आ देखो गुंबद ने साडा किन्ना कुछ डेकोरेशन करने, हर गुरुद्वारे की दर्शनी ड्यूटी च वड़दे आ, भावें पत्थर होवे भावें लकड़ होवे उहदे उत्ते 35 गुरमुखी दे अखर दिते होण ते थले 9 तक अंका वह दिते होण जिहड़े गुरु ग्रंथ साहिब च वरते ने। देखो अगला बंदा पुछे भी जिस ग्रंथ दे मैं दर्शन करन चला इहदा सक्रिप्ट की है, इहदी लिपि की है, ते जो आप जी उत्थे 35 लिखी होवेगी ऊड़ा ऐड़ा ईड़ी सस्सा हाहा, ते जेडे मैं अंक प्रबंध किया, क्योंकि गुरु ग्रंथ साहिब दा अंक प्रबंध जो है जो अंक वरते ने वह ना देवनागरी नाल मेल खांदे ना रोमन नाल खांदे ने, देवनागरी नाल भी मेल नहीं खांदे। डॉक्टर जी बी सिंह कहिंदे सन कि असल च सतगुरां ने जेडे अंक ने वह भी गुरमुखी विचों बनाए ने, अंक भी गुरमुखी चो बनाए ने। मैं एक बार इतने अर्ज करके गया सा, ईड़ी विचों एक बना दिता, दद्दे विचों दो बना दिता, तत्ते विचों तीन बना दिता, चच्चे विचों चार बना दिता, पप्पे विचों पांच बना दिता, इस तरह 9 दे 9। मैं फिर बेनती करांगा कि हर गुरद्वारा ते जिस दिन गुरमुखी दिवस होवे सिख जिन्ना मर्जी पढ़िया घट्टो घट कापी का एक पेज जरूर वह गुरमुखी लिखे, क्योंकि जे गुरु ग्रंथ साहिब का रस लैना। मैं विषय तो थोड़ा दूर गया कि गुरमुखो अपनी मन की मत नूं त्यागना पहला सिखी का कार यही है कि गुर फरमाए सोई करना। गुरां ने फरमाया कि गुर के ग्रह सेवक जो रहे, गुर की आग्या मन में सह। ये जिहड़ा सवार रोज महाराज कर दिया, आवो संत प्यारियो अकथ की करा कहानी, करह कहानी अकथ केरी कित द्वारा पाइए, पहला सब की वे तन मन धन सब सौंप गुर को हुक्म मने पाइए। मैं तां बेनती की सवाल कर दी, नितनिम क्यों क्यों शब्द का ते भोग उदों ही पै जाना चाहिए जदों हुक्म गुरु दे हुक्म की गल आ जाए, भी गुरु साहब ने सानू हुक्म किया। हुण इस तो अगली बेनती कि नितनिम रोज क्यों, हालांकि असी बाणी चो अगे देखने रोज दे नेम बारे कि असी बार बार क्यों एक बाणी पढ़ी जा रहे हैं। फिर ये भी कहने खां कि असल च कि जदों एक बारी जपजी साहब समझ लिया अर्थां दा पता लग गया, हुण इहनूं रोज क्यों सानू कहा जांदा पढ़ो, रोज क्यों पाठ ही किया जांदा है, रोज नेम क्यों सिमरन दा निभाया जांदा है। पिछले सालां च काफ़ी हनेरी चली सच्ची, जे मैं बड़े तकड़े तकड़े बंदे वेखे जिहड़े नितनेम छड़ गए,
तीन कारण ने। आप जी पहला शब्द पढ़ दो गुरु ग्रंथ साहिब श्री राग का, चार वारी तुकां आउंदियां ने, मत देख भूला विसरै तेरा चेतना आवै नाउ। ये अर्थ इको ही ने, मैं अर्थ इको ही करांगे, पर तीन स्टेजा ने रब विसरन दियां भुलन दियां। पहला है भूला, दूजा है विसरै, तीजा है चेतना आवै नाउ। सब तो पहला बंदे नू नितनेम भुलना शुरू हुंदा है, क्योंकि सुरत बार मुखी इन्नी हो जाती ते ये जो भुलदा तीन क थावां ते, दो थावां ते ते बहुत प्रभाव पाउंदा, अत दे सुख विच ते अत दे दुख विच। जदों अत दा सुख हुंदा है ना, घर विआह ही होवे जी, नचन खेडन च परिवारां च इन्ना मस्त है, कई बार सवेरे अमृत वेले उठ के कहिंदे यार राती तां रहि रासी नहीं कीती। अक्सर मैं कह रहा इहदा मतलब भुलना शुरू हो गया ना, वह भुल गया। जिहड़ी चीज भुलनी शुरू हो जाए वह ऐसा अगला स्टैप विसर जाती है, भुलदी। मैं अर्थ बार मुखी कोई नहीं, पहला भुलदा है फिर विसरदा है, तो गुरमुखो फिर विसरदा विसरदा इन्नी कु दूर चला जाता है, चित विचों ही नेम निकल जाता है। भुलदा है विसरदा है, इस करके गुरु जी क्यों कहिंदे ने, तुसी जन्म साखी साहित पढ़ो, क्योंकि पढ़न वाला भी काम तकरीबन फेसबुक ने काम खत्म कर दिता है जी, रिश्ते भी खत्म कर दिते, महसूस करना भी जन्म साखियां सन की। महाराज कहिंदे जदों तुरन लगदे आ सिख की सेवा तो प्रसन्न हुंदे ने, दो शब्द कहिंदे होते सन सिखा निहाल, ते दूजा शब्द कहिंदे सन तेनू करतार चेते आवे। ये की गल सी करतार चेते आवे, क्योंकि जदों चेते विचों रब जी भुल जाण बंदा कुछ भी नहीं रहिंदा। मैं फिर बेनती करांगा जी, जे देखो जी असी पढ़िया लिखिया नाल बहस नहीं कर सकते, साडे कोल इन्ना ज्ञान ही नहीं जी, जो सतगुरु ने जिन्नी कु सोझी दित्ती कि क्यों जरूरी है नेम। आ साडे शरीर विच एक जीवाणु ने, पंजाबी शब्द वरता, एक रोगाणु ने। जीवाणु दे अर्थ मैं करांगा जेडे सानू तंदुरुस्त जां अरोग जिंदगी देंदे ने सैल, ते दूजे मैं शब्द एक नवां वरतिया रोगाणु। रोगाणु दा अर्थ है वो जेडे निक्के निक्के सैल जेडे रोग नू जन्म देंदे आ, इस तरह ना जी। जीवाणु ते रोगाणु ने, असी रोग दे जेडे सैल ने उहनां नू रोज़ क्यों दूर करने पए आ। उदाहरण दे तौर ते जिहड़ा कहिंदा जी नेम दी की लोड़, सवेरे उठद्या सारा आपां ब्रश क्यों करने, दातुन क्यों करने, इशनान क्यों करने, अपने तन की किरिया रोज क्यों साधने, मल क्यों बाहर निकलता है। कदी किसी ने कहा भी वो ये क्यों रोज रोज सानू स्यापा पाया होया। सीधी मैं पेंडू जी गल करना, हर घर के नाल नेम निभाण वाला बाथरूम कोल पिया होया, क्यों? क्योंकि साड़ी बॉडी नू रोग तो बचाने लई उहदे विच जाना बहुत जरूरी है। जे रोगाणुआं तो बचना है साडे लई जरूरी है, असीं नेम नाल नहाने आ, नेम नाल ब्रश करने आ, नेम नाल किरिया सोधने आ। नहीं प्यारियो, सच इह वे कि जे रोज़ सफाई दा नेम ना निभाया जाए, किरिया ना सोधी जाए, तो साडा तन रोग ग्रस्त हो के मर जाएगा। इस तो अगे थोड़ा जिहा चलो गुरमुखो, खोजने सैल जिहड़े दिस भी पैंदे ने लैबोरेटरी च जां देख लैंदे आ प्रयोगशाला च, पर जिहड़े फुरने सानू नज़र ही कोई नहीं आउंदे, वह भी रोगाणु ने। साडे अंदर रोज जंग छिड़िया होया, आ जिहड़े इन्ने इन्ने टीके लाए काहदे लई लाए, इस बीमारी चों इस करके अज बूस्टर लग गया, आ लग गया। यही कारण कि जिहड़ा रोगाणु इहदे अंदर आ चुका है, उनू जीवाणु किवें रोक सकता है, उनू किवें उहदा मुकाबला किया जा सकता है। तो फिर सारे यही कहिंदे सन कि इस टीके लगन दे नाल साडे अंदर ताकत आ जाएगी, उहदे लड़न दे नाल। इहदा मतलब एक बीमारी नाल लड़न दी ताकत साडे विच पैदा होवेगी, तां जितांगे। इह तां फिजिकल कहानी, इस शरीर विच एक ओह है जिहड़े रोगाणु नज़र नहीं आउंदे, जिन्हां ते किसे टीके ने असर नहीं करना। किन्ने पुरने रोज़ उठते हैं, मेरी बेनती है रोज़ युद्ध चलता है। मैं एक उदाहरण होर भी देना कि रोज़ युद्ध चलता है, रोज़ अंदर जंग लगी हुई है,
जे गुरमुखो निरंतर वासना दे फुरने पैदा होई गए एक दिन अंदर वाला मनवा बिल्कुल खत्म हो जाएगा। ते जे रोज गुरु साहब दा नितनेम करोगे जीवाणु है ये रोगाणुआ तो सानू जरूर बचाएगा। ये रोज अगली बेनती, आप जिस मुल्क च तुसी जिस शहर च रह रहे हो ज्यादा मिट्टी करदा कोई नहीं ना जी, हर पासे हरियावली, घर अगे भी घा लगा, फुल बूटे ने, सारिया सड़क जड़िया ने वह भी साफ ने, कमरा चंगी तरह साफ कर ली आप, कोई भी अपना बैडरूम ही, ये बड़िया हौलकिया हल्किया जी उदाहरण ने न्याणिया वास्ते। उंज वैसे जरा नेमी उन्होंने की लोड़ यह जी उदाहरण की, उन्हें बस सुनिया तो अगर तुर पैंदा है। असी कमरा साफ कर दिता, वो दरवाजा बंद कर दिता, अंदर कोई आया नहीं, बैडशीट चादर भी नदियां। गुरमुखो तीजे एक दिन कमरा आके खोल के देखियो, ओदियां सारियां चादर उत्ते मिट्टी के कण होणगे, रेत के कण होणगे, धूड़ जमी होवेगी। जे कोई पुछे भी कोई आया भी नहीं तो यह कण मिट्टी क्यों, ये सिर्फ एक कमरे की उदाहरण है जिदे बूहे बारियां बंद ने, सूक्ष्म मैल दे निक्के निक्के जड़े तत् ने जां जर्रे ने कण ने उहदे अंदर प्रवेश कर जांदे ने। ते गुरमुखो इस कमरे का की बनेगा जिहदियां अखां तां 12 घंटे बाहर देखदियां ने, उह तां घट्टो घट बंद है, उह तां साफ करके बंद करता, इहदे कण की करनगे जिहड़े खुले ने, इहदी नासका इहदी जीभ की करेगी, ਇਹਦੇ ਬੂਹੇ ਬਾਰੀਆਂ ਸਾਰੇ ਖੁੱਲੇ ਨੇ। ਤੇ ਸਾਰਾ ਦਿਨ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਕਿੰਨੀ ਕੁ ਮੈਲ ਅੰਦਰ ਜਾਂਦੀ। ਗੁਰਮੁਖੋ ਰੋਜ਼ ਕਮਰੇ ਦੀ ਮੈਲ ਬਾਹਰ ਕੱਢਣੀ ਲਾਜ਼ਮੀ ਹੈ। ਤੇ ਸਿੱਚ ਇਵੇਂ ਸਵੇਰੇ ਤੇ ਸ਼ਾਮ ਦਾ ਨਿਤਨੇਮ ਸਿੱਖ ਦੇ ਅੰਦਰ ਵਾਲੇ ਕੋਠੇ ਨੂੰ ਧੋਂਦਾ ਹੈ। ਨਿਤਨੇਮ ਬਹੁਤ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹੈ। ਇਸ ਤੋਂ ਅਗਲੀ ਬੇਨਤੀ ਮੈਂ ਇੱਕ ਹੋਰ ਕਰਾਂਗਾ ਕਿ ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬਾਨ ਨੇ ਇਹਦੇ 'ਤੇ ਪਹਿਰਾ ਦਿੱਤਾ, थोड़े जाओ हुण बाणी चो आपां लै लईए, क्योंकि मेरी इच्छा है कि एक करी हिम्मत करो, अरदास करो नितनेम लई। नितनेम च दावे नहीं करी दे हुंदे, मैं इन्ना कर लग पिया, नहीं प्यारियो ये तिलकण बाजीए, इत्थे जुवे दे पाप करन वाले ब्रह्म ज्ञान नूं पहुंच जांदे आ, परमार्थ दे चलण वाले कई वारी दूजे रस्ते ते चल पैंदे आ। सब तो पहले गुरु ग्रंथ साहिब जिहड़े महापुरख भगत ने, शेख फरीद जी ने, वो नेम दे बड़े पाबंद ने, बड़े पाबंद ने जी नेम दे। तुसी हैरान होवोगे अंतले समय जदों बाबा फरीद साहब तुरन लगे ते हाथ च डंगोरी डंगोरी समझ सोटी खूंडा टाइप के लकड़ दी सहारा दे दिता, थोड़े जे चले ते उस लकड़ दे सहारे नू डांग नू डंगोरी नू सोटी नू पवा के परा मारिया। कह लगे फरीद सारी जिंदगी अल्लाह तो बिना किसी का सहारा नहीं लिया, हुण तां चार सहां दी गल इस बेजान लकड़ दे सहारे क्यों जीना पियांगे। इन्ने खुदार सन, असीं कहिंदे आ आत्महत्या पाप है, सच्ची मुची पाप है, जिंदगी संघर्ष है, लड़ना चाहीदा है, पर एक थां ते उन्हां वी कह दिता रब जी जे जिउंदे जी किसी दे घर अगे झोली अडनी एदू चंदा मैनू दुनिया तो लै जाई, बार पर आए बैसन, बड़ी वड्डी खुदारी इहदे ते च, बार पर आए बैसना साई मुझे ना दे, जे तू इवें रख सी तां जियो शरीरो ले। मैं ते तो कहना सतगुरु औलादां बच्चे बुढ़ेपे दा सहारा ने, पर इन्नी सिख की कृपा किनू मरदे दम तक औलाद दे सहारे की लोड़ भी ना पे, तू अपने शब्द का सहारा बख्शी। मैं आप नू बेनती करा वह किन्ने नेमी ने रोज अंतले समय उन्होंने जो नमाज पढ़न लगे, क्योंकि आप लांघे गुरु ग्रंथ साहिब चों, नमाज पढ़न लगे, वजू कराया, जो नमाज पढ़ लगे बिरध साना एकोदम गशी पै गई, समझ गए गशी पैन का मतलब बेहोश हो गए। जदों होश च आए तो पुछ रहा मैं नमाज पढ़ ली, मुरीदा ने कहा जी नहीं मुकम्मल नहीं पढ़ी गई। कह लगे वजू कराओ मैं नमाज पढ़ लवा। उन्हें कहा जी तुसी सच तक पहुंचे हुण नमाज की लोड़, अगो अंतले समय कहिंदे आ। कह लगे तेनू मेरे अंदर का पता है,
ਇਹ ਅੰਦਰ ਜਾਂਵੇ ਜਾਂ ਨਾ ਜੇ ਮੇਰਾ ਅੱਲਾ ਜਾਣਦਾ ਮੈਂ ਕਿੱਥੇ ਖਲੋਤਾ ਹੋਇਆ, ਮੈਂ ਮਰਦੇ ਦਮ ਤੱਕ ਆਪਣਾ ਨੇਮ ਨਹੀਂ ਟੁੱਟਣ ਦੇਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ। ਜਦੋਂ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਨੇਮ ਬਾਰੇ ਪੁੱਛੋ, ਚਾਹੇ ਤਿੰਨ ਚਾਰ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਸ਼ਬਦ ਨੇ, ਗਲੀਏ ਚਿੱਕੜ, ਆ ਕੀ ਇਹ ਨੇਮ ਹੈ ਪਿਆਰਿਓ? ਇਹਦੇ ਅਰਥ ਭਾਵੇਂ ਅੰਦਰੂਨੀ ਵੀ ਨੇ ਜੀ। ਗਲੀਆਂ 'ਚ ਚਿੱਕੜ ਹੈ, ਮਹਿਬੂਬ ਦਾ ਘਰ ਬੜਾ ਦੂਰ ਹੈ। ਗਲੀਏ ਚੁੱਕੜ ਦੂਰ ਕਰ ਨਾਲ ਪਿਆਰੇ ਨਿਹ, ਚੱਲਾ ਤਾਂ ਭਿੱਜੈ ਕੰਬਲੀ, ਰਾਹ ਤਾਂ ਟੁੱਟੈ ਨਿਹ। ਗਲੀਆਂ 'ਚ ਚਿੱਕੜ ਹੈ, ਬਾਰਿਸ਼ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ, ਮਨ ਕਰਦਾ ਰਹਿਣ ਦੇ ਅੱਜ ਨੇਮ ਛੱਡਾਂ ਪੜਾਂ, ਜੇ ਮੈਂ ਰਹਿਣਾ ਤਾਂ ਮੇਰਾ ਨੇਮ ਟੁੱਟਦਾ, ਜੇ ਨੇਮ ਟੁੱਟਦਾ ਤਾਂ ਪ੍ਰੇਮ ਕਾਹਦਾ ਹੈ? ਜੇ ਮੈਂ ਚੱਲਣਾ ਤਾਂ ਕੰਬਲੀ ਭਿੱਜਦੀ ਹੈ, ਰਾਹ ਚਿੱਕੜ ਹੈ। ਇਹਦੇ ਅੰਦਰੂਨੀ ਅਰਥ ਵੀ ਜਿੰਨੀ ਕੁ ਦਾਤੇ ਸੋਝੀ ਦਿੱਤੀ ਮਰਸ ਕੀਤੇ ਸਨ ਉਦਨ ਕਿ ਪਿਆਰਿਓ ਜਦੋਂ ਨਿਤਨੇਮ ਕਰਨੇ ਆ, ਗਲੀਆਂ 'ਚ ਬੜਾ ਚਿੱਕੜ ਪਿਆ ਹੋਇਆ, ਉਹ ਪਾਇਆ ਆਪਣੇ ਹੀ ਅੱਖਾਂ 'ਚ, ਕੰਨਾਂ, ਜੋ ਕੁਝ ਵੇਖਿਆ ਹੁੰਦਾ ਉਹ ਆਈ ਜਾਂਦਾ ਗੁਟਕੇ 'ਚ, ਜੋ ਕੰਨਾਂ 'ਚ ਹੁੰਦਾ ਉਹ ਗਲੀਆਂ ਹੀ ਨੇ ਨਾ, ਅਤੇ ਦੂਰੀ ਬਹੁਤ। ਗਲੀਏ ਚਿੱਕੜ ਦੂਰ ਕਰ ਨਾਲ ਪਿਆਰੇ ਨਿਹ, ਚੱਲਾ ਤਾਂ ਭਿੱਜੈ ਕੰਬਲੀ, ਰਾਹ ਤਾਂ ਟੁੱਟੈ ਨਿਹ। ਭਿੱਜੋ ਸਿੱਜੋ ਕੰਬਲੀ, ਮੇਰਾ ਨਿਤਨੇਮ ਨਾ ਟੁੱਟ ਜਾਏ। ਭਿੱਜੋ ਸਿੱਜੋ ਕੰਬਲੀ, ਅੱਲਾਹ ਵਰਸੈ ਮੇਹ, ਜਾਏ ਮਿਲਾ ਤਿੰਨ ਸੱਜਣਾ, ਟੁੱਟੋ ਨਾਹੀ ਨੇ, ਮੇਰਾ ਨੇ ਨਾ ਟੁੱਟੇ, ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਸੱਜਣ ਨੂੰ ਮਿਲ ਲਵਾਂ। ਹੁਣ ਇਸ ਤੋਂ ਅਗਲੀ ਬੇਨਤੀ ਸੁਣਿਓ, ਇਹਦਾ ਮਤਲਬ ਵੀ ਇੱਕ ਵਸਤਾ, ਇੱਕ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਸਲੋਕ ਹੋਰ। ਅਤੇ ਮੈਨੂੰ ਅੰਜ ਪ੍ਰਤੀਤ ਹੁੰਦਾ ਵੀ ਉਸ ਰਾਤ ਕਿਤੇ ਨੇਮ 'ਚ, ਸਲੋਕ ਨੂੰ ਪੜ੍ਹ ਕੇ ਕਿਤੇ ਨੇਮ 'ਚ ਥੋੜ੍ਹੀ ਜਿਹੀ ਕਿਤੇ ਰੁਕਾਵਟ ਆ ਗਈ ਜਾਂ ਨਹੀਂ ਨਿਭਿਆ, ਉਹਨਾਂ ਸਵੇਰੇ ਉੱਠ ਕੇ ਕਿਹਾ ਅੱਜ ਨਾ ਸੁੱਤੀ ਕੰਤ ਸਿਉਂ। ਇਹ ਨਿਤਨੇਮ ਹੈ ਉਹਨਾਂ ਦਾ, ਇਹਦੇ ਭਾਵ ਅਰਥ ਲੈਣੇ ਨੇ। ਉਂਝ ਤਾਂ ਅਰਥ ਇਹ ਨੇ, ਅੱਜ ਮੈਂ ਪਤੀ ਨਾਲ ਨਹੀਂ ਸੁੱਤੀ, ਮੇਰੀਆਂ ਹੱਡੀਆਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਦੁੱਖ ਦੀਆਂ ਪਈਆਂ ਨੇ ਮਿਲਾਪ ਸੰਯੋਗ ਤੋਂ ਬਿਨਾਂ। ਪਰ ਭਾਵ ਅਰਥ ਤਾਂ ਨਿਤਨੇਮ ਹੈ ਨਾ, ਨੇਮ ਕਹਿ ਅੱਜ ਨਾ ਸੁੱਤੀ ਕੰਤ ਸਿਉਂ, ਅੰਗ ਮੁੜੇ ਮੁੜ ਜਾਏ, ਜਾਏ ਪੁੱਛੋ ਡੁਹਾਗਣੀ, ਤੁਮ ਕਿਉਂ ਰਹਿਣ ਵਿਹਾਏ, ਤੁਹਾਡੀ ਰਾਤ ਕਿਵੇਂ ਲੰਘੀ। ਉਸ ਤੋਂ ਅੱਗੇ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਸ਼ਰ੍ਹਾ ਹੈ, ਮੈਂ ਕਹਾਂ ਕਿ ਵੀ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਸ਼ਰ੍ਹਾ। ਪਰ ਕਿੰਨੇ ਨੇਮ ਦੇ ਪਾਬੰਦ ਨੇ, ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਉੱਠ ਫਰੀਦਾ ਉਜੂ ਸਾਜ, ਨਿਤਨੇਮ ਕਰ ਓਏ ਉਹਨਾਂ ਦਾ, ਚਲੋ ਫਜ਼ਰ ਦੀ ਨਮਾਜ਼ ਕਹਿ ਰਹੇ ਨੇ। ਉੱਠ ਫਰੀਦਾ ਉਜੂ ਸਾਜ, ਸੁਬਾ ਨਿਵਾਜ ਗੁਜ਼ਾਰ, ਜੋ ਸਿਰ ਸਾਈਂ ਨਾ ਨਿਵੈ ਸੋ ਸਿਰ ਕਾਪੂ ਤਾਰ। ਅਗਲਾ ਬਚਨ, ਜੋ ਸਿਰ ਸਾਈਂ ਨਾ ਨਿਵੈ ਸੋ ਸਿਰ ਕੀਜੈ ਕਾਏ, ਜਿਹੜਾ ਨੇਮ ਨਹੀਂ ਨਿਭਾਉਂਦਾ ਉਹ ਸਿਰ ਨੂੰ ਕੀ ਕਰਨਾ ਹੈ? ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ ਬਾਲਣ ਦੀ ਥਾਂ 'ਤੇ ਫੂਕ ਦੇਣਾ ਹੱਡੀਆਂ ਨੂੰ, ਜਿਹੜੀਆਂ ਨਿਤਨੇਮ ਹੀ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕੀਆਂ। ਸ਼ਬਦ ਬੜੇ ਇਹ ਸਖਤ ਸ਼ਬਦ ਵਰਤ ਲਵਾਂ, ਜੋ ਸਿਰ ਸਾਈਂ ਨਾ ਨਿਵੈ ਸੋ ਸਿਰ ਕੀਜੈ ਕਾਏ, ਕੁੰਨੇ ਹੇਠ ਜਲਾਈਐ ਬਾਲਣ ਸੰਧੀ ਥਾਏ। ਫਿਰ ਇੱਥੋਂ ਤੱਕ ਸ਼ਬਦ ਆਪਣੇ ਲਿਖਿਆ, ਫਰੀਦਾ ਬੇਨਿਵਾਜਾ ਕੁੱਤਿਆ, ਨੇਮ ਹੈ ਨਾ, ਨੇਮ ਨਾ ਟੁੱਟ ਜਾਏ। ਬੇਨਿਵਾਜਾ ਕੁੱਤਿਆ, ਇਹ ਨਾ ਭਲੀ ਰੀਤ, ਤੇਰੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦੀ ਇਹ ਮਰਿਆਦਾ ਨੇ ਚੰਗੀ ਨਹੀਂ। ਕਭੀ ਚੱਲ ਨਾ ਆਇਓ ਪੰਜੇ ਵਕਤ ਮਸੀਤ, ਕਦੀ ਤੂੰ ਪੰਜ ਵਕਤ ਮਸਜਿਦ 'ਚ ਨਹੀਂ ਗਿਆ। ਮੈਂ ਬੇਨਤੀ ਕਰਾਂ ਜੀ, ਇੱਕ ਨੇਮ ਸੀ ਉਹਨਾਂ ਦਾ। ਹੁਣ ਸਤਿਗੁਰਾਂ ਨੇ ਕਰਤਾਰਪੁਰ ਕੀ ਸੀ ਜੀ ਨੇਮ ਸਾਡਾ ਰੋਜ਼ ਦਾ? ਮੈਂ ਆਪ ਨੂੰ ਇੱਕ ਦਿਨ ਬੇਨਤੀ ਕੀਤੀ, ਭਾਈ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਸਤਨਾਮ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਵੀ ਲਿਖਿਆ, ਸਤ ਰੂਪ ਸਤਨਾਮ ਕਰ ਸਤਿਗੁਰ ਨਾਨਕ ਦਿਓ ਜਪਾਇਆ, ਧਰਮਸ਼ਾਲ ਕਰਤਾਰਪੁਰ ਸਾਧ ਸੰਗਤ ਸੱਚ ਖੰਡ ਵਸਾਇਆ। ਪੰਜਾਬੀ ਦੀਆਂ ਸਤਰਾਂ ਨੇ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਗੁਰ ਸ਼ਬਦ ਸੁਣਾਇਆ। ਇੱਕ ਬਚਨ ਜਦੋਂ ਹਜ਼ੂਰ ਗਏ, ਉਂਝ ਤਾਂ ਰੋਜ਼ ਦਾ ਨੇਮ ਸੀ, ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਵੇਲਾ ਸੱਚ ਨਾਉ ਵਡਿਆਈ ਵਿਚਾਰ, ਪਰ ਕਰਤਾਰਪੁਰ ਦੀ ਧਰਮਸ਼ਾਲਾ 'ਚ ਰੋਜ਼ ਦਾ ਸਿੱਖਾਂ ਦਾ ਨੇਮ ਸੀ। ਫਿਰ ਬਾਬਾ ਆਇਆ ਕਰਤਾਰਪੁਰ, ਭੇਖ ਉਦਾਸੀ ਸਕਲ ਉਤਾਰਾ, ਪੈਰ ਸੰਸਾਰੀ ਕੱਪੜੇ ਮੰਜੀ, ਬੈਠ ਕੀਆ ਅਵਤਾਰਾ, ਬਾਣੀ ਮੁੱਖੋਂ ਉਚਾਰੀਏ ਹੋਏ ਰੁਸ਼ਨਾਈ, ਮਿੱਟੇ ਅੰਧਿਆਰਾ, ਗਿਆਨ ਗੋਸ਼ਟ ਚਰਚਾ ਸਦਾ, ਅਨਹਦ ਸ਼ਬਦ ਉੱਠੇ ਤੁਨਕਾਰਾ, ਸੋ ਦਰ ਆਰਤੀ ਗਾਵੀਏ ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਵੇਲੇ ਜਾਪ ਉਚਾਰਾ। ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਵੇਲੇ ਜਪਜੀ ਸਾਹਿਬ ਸੋ ਦਰ ਦਾ ਸ਼ਬਦ ਅਤੇ ਆਰਤੀ ਗਾਈ ਜਾਂਦੀ ਸੀ। ਅੱਜ ਦੁੱਖ ਮੈਂ ਫਿਰ ਕਹਾਂਗਾ ਕਿ ਗੁਰਮੁਖੋ ਕੀਰਤਨੀ ਹੋ, ਪ੍ਰਬੰਧਕ ਹੋ, ਕਥਾ ਵਾਚਕ ਹੋ, ਪਾਠੀ ਹੋ, ਇੰਜੀਨੀਅਰ ਹੋ, ਡਾਕਟਰ ਹੋ, ਵਕੀਲ ਹੋ, ਘਰ ਵਿੱਚ ਕੰਮ ਕਰਨ ਵਾਲੀਆਂ ਆਪਣੇ ਘਰਾਂ 'ਚ ਬੀਬੀਆਂ ਨੇ, ਬਾਕੀ ਸਭ ਕੁਝ ਬਾਅਦ ਵਿੱਚ ਹੈ, ਪਹਿਲਾਂ ਤੁਸੀਂ ਸਿੱਖ ਹੋ। ਅਤੇ ਸਿੱਖ ਦਾ ਪਹਿਲਾ ਨੇਮ ਹੈ ਨਿਤਨੇਮ ਕਰਨਾ। ਸਤਿਗੁਰੂ ਨੇ ਜਿਹਾਲ ਪੰਜ ਪਿਆਰੇ ਸਾਹਿਬ ਕਹਿੰਦੇ ਆ, ਜਿਹੜੇ ਨਿਤਨੇਮ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਦੇ, ਜਿਹੜੇ ਪੜ੍ਹੇ ਨਹੀਂ ਉਹਨਾਂ ਲਈ ਕਹਿੰਦੇ ਆ, ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਇੰਨਾ ਸਮਾਂ ਬੈਠ ਕੇ ਤੁਸੀਂ ਮੂਲ ਮੰਤਰ ਅਤੇ ਗੁਰਮੰਤਰ ਦਾ ਜਾਪ ਕਰਿਓ, ਕਿਹਾ ਜਾਂਦਾ ਹੈ।
मैं बेनती करा उस तो अगली गल कि नितनेमली नितनेम सदा है गुरु जी का जिन्हां दे घर च सदे पेंदे ने। मैं हर साल कहना पिछो राती सदड़ा नाम खसम काले खेमे शतर सरइचे दिसन रात पीड़े जिन्नी तेरा नाम ते आया तिन को सद मिले। अगली गल आप जी रोज अरदास नितनेमली मंग कर दे हो सच्ची है वो पंथक रूप च है कि सच्चे पातशाह गुरु ग्रंथ साहब जुगो जुग अटल ने। कल मैं क्या पंथ भी जुगो जुग अटल है। मैं फिर उस गल में दोहरावांगा कि जिथे पांच प्यारे साहब गुरु की पारस कला विच शमूलियत कर रहे हैं वह जुगो जुग अटल ने। प्यारे हो यह सिद्धांत मुक्कण वाला नहीं पर रोज साडे नेमली कहने चौकियां झंडे बुंगे जुगो जुग अटल। चौकी भी तो एक नेम है ना हालांकि दरबार साहब नाल संबंधित ने। आपां इत्थे भी सोदर दी चौंकी कहने। हजूर सच्चे पातशाह जी ने कहा कि जिंदगी च नेम नहीं टुटन देना। मैं फिर बेनती करां कई बार असीं मान लो बीमार हुंदे आ मैं मेरी अर्ज है इत्थे खास करके जिथों गुजारी तुसीं बच्चियां नूं लिआउंदे हो गतका सिखांदे हो बाणा पवांदे हो बड़ी चंगी गल जे बहुत चंगा है पर सब तो पहली बेनती है जिस बाणी नूं पढ़ के बाणा पाया गया उस बाणी का नितनेम ना छड्ड के। पहला की सी पहला बाणी है। गुरु रामदास ने सिख का रोज का नेम दसिया रोज करना है वो असी रोज पढ़ते सुनने श्लोक गुर सतगुर का जो सिख अखाए सो भलकै उठ हर नाम त्यावै उदम करे भलके प्रभाती इशनान करे अमृत सरन आवै उपदेश गुरु हर हर जप जापै सब किलविक पाप दोख लै जावै फिर चढ़ै दिवस गुरबाणी गावै बहिंदियां उठदियां हर नाम त्यावै जो सांस गिरास त्याय मेरा हर हर सो गुरसिख गुरु मन भावै जिसनू दयाल होवै मेरा स्वामी तिस गुरसिख गुरु उपदेश सुनावै। जिहड़ा रोज दा नितनेमी हो जाएगा गुरु रामदास कहिंदे ने जन नानक धूड़ मंगै तिस गुरसिखी जो आप जपै अवरै नाम जपावै। इस तो अगली बेनती गुरु रामदास सच्चे पातशाह जी उन्होंने कोल सिख आए इतिहास तो उही है ना जी पुछदे ने महाराज कि असी रोज़ नेम निभाउण दा यतन करने हैं पर कई बार नहीं निभदा। हजूर ने फरमाया कि तुसी नेम इस तरह बनाओ जिवें तुहाडी रोजदारा रोज़मर्रा जिंदगी दे कर्म ने काम ने। हाँ जी तुसी दुकान ते रोज़ जांदे हो तुसी दफ्तर रोज़ जांदे हो तुसी खेतां रोज़ जांदे हो रोज़ दे जिहड़े तुहाडे नेम ने उस तरह नित नेम नूं अपनी लोड़ समझो। जे दुकान ते नहीं जाओगे हट्टी ते तो महाराज घर की रोटी नहीं चलनी खेतों च नहीं जाओगे महाराज फसल नहीं आनी। कह लगे जदों ढिड की लोड़ होवे बंदा दुनियावी नेम नहीं टुटन देंदा जिदन आत्मा की लोड़ पैदा होगी उदन रूहानी नेम नहीं टुटन देंदा। जिम निस दिन कर काज सुधारे त्यागै कबू न लागै प्यारे तथा प्यार धरो गुरबानी पढ़न सुन की रुचमन ठानी धरियो अर्थ जो शब्द मझारा बार बार उर करो बिचारा क्या गुर कहे करै खम कहां सने सने मन मोरो महा ऐसता ऐसता इस मन नू इधर मोड़ना शुरू कर दिए। इस तो अगली बेनती एक होर के नितनेम करदिया अर्थां दी समझ नहीं जी ये भी एक सवाल है ना। नितनेम कर रहे हैं पर अर्थां दी समझ कोई नहीं जे अर्थां दी समझ कोई नहीं फिर पढ़न दा फायदा कोई नहीं। तो जो इसी स्टेजा तो चोखा रौला पाने यह भी फायदा नहीं यह भी फायदा नहीं सच्ची जे लोग भजन का राह लभदे आ वह सोचते पिंदरपाल आ गया बस ठीक है जिहड़ी दूजी गल कही नहीं मननी जे कहिंदा कोई फायदा नहीं। मैं आपनूं बेनती करांगा गुरमुखो अर्थ ना भी समझ पैण मेरी हाथ जोड़ के बेनती है गुरबाणी गाई हुई कदी भी नेफल नहीं जाती होंगी। इस बेनती फिर सुनियो मैं हुणे कह धरियो अर्थ जो शब्द मझारा पर जे अर्थ ना ही समझ पैंदे होण। एक बार आप नूं संगत नूं मैं इत्थे बेनती कीती सी जी जिन्हां दा संबंध जिंद नाल बन जाए ना वह अर्थां तों बिना भी असर कर जांदे ने। जिंद नाल किवें जिंद तों बिना सरना ही नहीं
बच्चे का जन्म हुंदा है, इंसान का बच्चा जन्म लैंदा है, उन्हूं तां इह भी नहीं पता जिन्हें जन्म दिता इहनूं मां कहना है, नहीं पता ना। सब तो पहला कर्म वह की करदा है, अपनी मां का दुध चुंघदा है, उन्हूं तां इह भी नहीं पता भी जो मैं क्रिया कर रहा यह है कि मां दे सीने का नहीं पता, मां का नहीं पता, यह भी नहीं पता कि इहनूं दुध कहिंदे आ, शीर कहिंदे आ, खीर कहिंदे आ। जे कोई कहे भी नहीं पहला न्याणे नूं समझ होवेगी ते तां दुध पियाना है, जे दुध दे अर्थां दा नहीं पता इहनूं की फायदा। नहीं प्यारे जिहदी जिंद नाल लोड़ बन जाए ना वह दुध पीएगा, दुध चुंगेगा, गले तो थले दुध उतरेगा ते पूरी नाड़ नाड़ विच अपनी एनर्जी पैदा कर देगा। अर्थ ना ही समझ आउंदे हुण गुरमुखो नितनेम ना छड्डो, अंदर दे इश्क बन जाए ते बिना अर्थां तों ही बाणी अपना असर करदी है, क्योंकि सुरत नूं ते उहने चुक्के लो कथा थोड़ा करनी उहने कि सच्ची जी मैं कहना जे असां कथा ना ना करनी होवे ते सिर्फ एक गुरु ग्रंथ साहिब सतगुरां दी बाणी दूजी गल ही कोई ना करीए, जिन्हें परमार दे रस्ते तुरना है उहनूं समझ कोई नहीं। पर दुध अपना काम करेगा, किसे नूं की पता पानी H2O हाइड्रोजन ऑक्सीजन कह उहदी जाने ब्लैक कैमिस्ट्री, उह कहिंदा तू अर्थ ना पुछ, तू मैनूं एक वारी पीण वास्ते दे मैं तैनूं दस देंगा जल च ठंडक है ते मेरे अंदर दी प्यास बुझाएगा। बेनती है जी गुरबाणी, यही गल भाई गुरदास साहब जी नूं किसे पुछी जी, असी रोज़ नेम निभाने हैं ते तुहानूं दसो भाई साहब कहिंदे ने रोज़ निभाओ एक दिन गुरु कला वरताएगा। मेरी होर गल सुनियो, एक कविता नहीं, एक गुरबाणी कली कविता नहीं, एक छंदाबंदी नहीं जिहड़ी एवें दरियावां दे कंढे लिख दित्ती, जिन्ने शब्द गुरु ग्रंथ साहिब जी ने हर शब्द दे विच शब्द दा उचारण करता बैठा होया है। आम तौर ते लिखारी दी लिखत पढ़ो लिखारी सामने आउण लग पैंदा है, कदी तुसीं प्रोफेसर साहिब सिंह दा टीका पढ़ो तुहानूं जेन च चलेगा, तुसीं दूजे महापुरखां दे बाबा गुरबचन सिंह दी कैसतां सुणो कि किसे दी सुणो, भाई साहिब भाई रणधीर सिंह दी किताबां पढ़ो, जेन च आउंदा नहीं लिखारी, वार वार आउंदा पढ़दे होया। ते जिस जपजी साहिब नूं पढ़दे आ गुरु नानक जे जेन विच आ जाए ते असर अपने आप हो जाएगा। लिखारी लिखत भी समाया हुंदा है, पर सतगुरां दी मैं क्या आम नहीं जाले, तां बाणी गुरु गुरु है, बाणी विच बाणी अमृत सारे, वाह वाह बाणी निरंकार है। महाराज कहिंदे आ इह बाणी च सतगुर बचन, बचन है सतगुर, सतगुरु। मैं फिर बेनती है गुरमुखो 35 अखर ने, यह साडे मानवी बोली दियां धुनियां ने 35 अखर, पर इन्हां 35 अखरां विच ओह बैठा होया जिन्हों अखरां नाल बयान ही नहीं किया जा सकता। भाई साहब जी नूं पुछिया जी रोज, ते ओह उदाहरण तकरीबन 3-4 ही दिंदे ने, है ना, वह कहिंदे दीवा बलदा जैसे दीप दीपत पतंग लोट पोट होत कबू कै ज्वारा मैं परत जर जाए कै। इहदे अर्थ थोड़े जे कर रही, जैसे दीप दीपत, जैसे दा अर्थ जिवें, दीप दा अर्थ दीवा ते दीपत दा अर्थ जगया होया बुझिया नहीं बलदा होया। जैसे दीप दीपत पतंग लोट पोट होत, दीवा बलिया जी पतंगा आ गया, उन्हें पहले दिन परिक्रमा कीती जी उत्तों घूमदा रहा वापस चला गया, दूजे दिन फिर आया तुर गया, तीजे दिन आया, भाई साहब कहिंदे ने आउंदा रही। एक दिन परिक्रमा करद्या करद्या दीवे की लाट भी समा के दीवे की लाट वर्गा हो जाएगा, नेम ना टुटन दे। जैसे दीप दीपत पतंग लोट पोट होत कबू कै ज्वारा मैं परत जर जाए कै। जैसे खग दिन प्रत चोग चुग आवे नुट उड कहूं दिन फांसी फांसै बहोर ना आए कै। खग अपंछी रोज पंछी उड़दा लने चो, वह जाके कणक दे विच बह जाता है, कदी कितें बह जाता है, वह दाणा खांदा फिर आ जांदा दाणा खांदा फिर आंदा, कहिंदे रोज़ नेम निभाई जाएगा ना एक दिन जाल भी जरूर फसेगा टिक जाएगा। ये अर्थ जे दूजे वाचना लो तो दूजे अर्थ हो जाने ने, पर ये पॉजिटिव लेने ने कि जिमें पतंगा रोज़ परिक्रमा करे एक दिन बलदे हुए दीवे वर्गा खुद बल लग पेगा, जिमें पंछी रोज़ भटकदा एक दिन आवेगा पिंजरे विच टिक जाएगा। इहदा मतलब है मना तू रोज़ नेम निभाई एक दिन बाणी वर्गी लाली तेरे विच आ जाएगी,
तू रोज पंछी की तरह जाही, एक दिन जिदन शब्द का जाल पै गया तेरी भटकना मुक जाएगी। पॉजिटिव है, जैसे खग दिन प्रत चोग चुग आवै उड कौ दिन फांसी फांसै बौर ना आए है, जैसे अल कमल प्रत खोजै नित कबू कमल दल संपट समाए है। एक दिन वह भवरा विच ही समा गया। अगे भाई जी कहिंदे आ तैसे गुरबाणी अवगान करत चित, रोज नितनम करना, नेम नहीं छड़ना। ओ गुरमुखो, मैं पिछले दिन ही कहा, हुण इत्थे तुहानूं भी बेनती करके जाऊंगा, असीं हर साल खालसा नूं पता है साहिबजादियां दी जात च आपां समागम करने ना, सारे भावें तुसीं इत्थे बैठे हो उत्थे लाइव चलदा हुंदा है, एक एक सहज पाठ ना साहिबजादियां दा ते माता जी दा जरूर करिया करो। जे साल च करांगे चार अंग रोज़ करो, समाप्ति जदों पाठ करना है इस तरह करिए कि असी माता जी नूं ते गुरु के लाला नूं संथिया सुनाने पए हाँ। तू देखो रस कैसा बनता है। हजूर सच्चे पातशाह जी दे प्यारे सिख भाई जी कहिंदे तैसे गुरबाणी अवगान करत चित कबू मगन होवै शब्द उर जाए है। एक दिन यही मन जिहड़ा पाठ करदिआं करदिआं गुरबाणी बणीए प्यारिओ, बाणी अपने वर्गा उहनूं बना दिंदी है। मैं अज ये बेनती करनी चाहता सा जिन्होंने सोहिला साहब कदी नहीं किया ना, पांच शब्द ने तो मिनट ढाई कोई नहीं लगते बोल के, जे अज जाके रात को सौन लग्या सोहिला साहब कर लिया फिर तो समझांगे कथा सफल है, नहीं तो फिर एक टीचर है बोलना है बोल के तुर जाना है। आप इनू प्रैक्टिकल जी के देखिए। मैं कल नू बेनती करांगा सौन लगे क्यों, इहदा संबंध सौन नाल क्यों है, क्योंकि इहदा बहुत गहरा संबंध है सौन दे नाल सोहिला साहब का। पर अज मेरी बेनती है जी अपनी जिंदगी दा नेम यही गल मैं याद है, बाबा अतर सिंह मस्तुवाने वालियां दे जीवन च एक सज्जन ने PhD की उन्होंने जीवन से, कि सज्जन ने आके पुछया सी पंथ दा की बनेगा, वाहगुरु जी मैं ना नहीं लैना, एहो जे मैनू आगू मिले आ इत्थे भी ते उत्थे भी जिहड़े पंथ लई बहुत कुछ करदे आ, ते जपजी साहब एक दिन भी नहीं पढ़िया होया। ये शब्द उन्होंने कहा कि बाबा जी पंथ दा की बनेगा, वो कीर्तन करके हटे सन दो तीन बारी, क्योंकि जिहड़ी सेवा करने आ सेवा दी खौमे नू केवल बाणी मार सकती है, नहीं तो कल्ली सेवा भी खतरनाक रूप धारण कर जाती है। साडे एक सियाने कहिंदे सन कि सिमरन ते सेवा दोनों कट्ठे ने, प्यारिओ सेवा विच्चों जिहड़ी खौमे उपजदी ने वह बड़ी खतरनाक हुंदी है, वह बंदे नू बंदा नहीं समझ देंदी, धन की खौमे पैसे की खौमे जोबन की खौमे कुर्सी की खौमे, बंदा जो कितने धर्मी बंदा मिल जाता है तो सच्ची लो जिन्हें कदी नहीं बाणी पढ़ी हाथ जोड़ के कहिंदा बाबा जी मैं तो पापी जे मैनू बख्श दिया जी, ये मतलब वो अंदर कितने एहसास है मेरे पल्ले कुछ नहीं, तो जिन्हों सेवा की खौमे हो जाए ना उस तो बचना बड़ा मुश्किल है, क्योंकि वह अंदर उत्थे खलो गया। उन्हें कहा जी की पंथ बारे बाबा जी ने कुछ शब्द कहा, क्योंकि उन्हां दी सेवा बड़ी वड्डी सी, बाबा अतर सिंह जी दी सेवा नूं असीं भुल नहीं सकदा सिख जगत। उन्होंने एक शब्द कहा सी, कहन लगे सवेरे जपजी साहिब कीता गुरमुखो उठे किन्ने बजे सो, वो चुप कर गए। उन्हें फिर कहा जी तुसीं उठे कहिंदे जी ते सेवा करने आ गुरु की, कहन लगे गुरु की पहली सेवा है अमृत वेले उठ के सिमरन करना। कहिंदा फिर की उत्थे उन्हें वजद चा के चेहरा लाल हो गया, कहन लगे जिदन सिखां दे घरां विच खूहां ते अमृत वेले डोल खड़कणगे इशनान करन लई जपजी साहिब दी आवाज़ आएगी, उदन पंथ दी सेवा दा प्रताप इन्ना उच्चा होगा इहनूं कोई मिटा नहीं सकेगा। नेम बहुत जरूरी है, इस करके मेरी बेनती है जी इसे विषय नूं कल मैं अगे थोड़ा जिहा नेम बारे कह के आप नाल विचार सांझे करांगा। आओ आप सब का धन्यवाद जी, नाम जप ली थोड़ा जा जी, उस तो बाद फिर समाप्ति। कल नूं ये सोहिला शब्द अज भी वीर सुखदेव सिंह कह रहे सन भी अज असी ये सोहिला शब्द सुहावा सतगुरु सुनाया जिहड़ा है, तो ये साचा सोहिला सुख सोहिलड़ा हर त्याहो, ये सारे बचन सोहेले का मतलब की है,
इस गुरु ग्रंथ साहिब दे शब्द की रोशनी देखांगे। आप समूह संगत का धन्यवाद।